सिंगला लग वेल्डिंग वाला भाई वो है जो भाई वेल्डिंग वाले तो बताना चाहूँ मैं तू बहुत सस्ती वेल्डिंग करा करे अरे ये तेरे ठगन लग रहा है साला जी 600 रुपए लिया करे वो 200 रुपए में काम चलाता करे दूसरी जगह दारू का जुगाड़ अपने जो पीछे पितरों का नहीं है ना भाई वो क्या ना उसका सोनू है ना किस ना सोनू ना है उसका कुछ और नाम है और कुछ और नाम है सोनू दागला जो वेल्डिंग वाला है भाई अगर तेरे वीडियो जा रही है ना तो इसकी शक्ल याद कर ले तने ठगन लग रहा है भाई रुक जा दिखाऊंगा भी वो कौन है वेल्डिंग वाला दिखाऊंगा शक्तिमान का छोटा अंडा दिखाऊंगा तुमने दिखाऊंगा राइट हैंड